एक छोटी सी बच्ची है, उसके फादर उसके लिए क्या है, फिगर टू बी फियर्ड। इट मींस उनके आने से उसे बहुत डर लगने लग जाता है। Hey Kezia. Yes father. I am leaving for work. Goodbye father. Every morning before going to work, वो उसे casual सा किस देकर जाया करते थे, and then वो उन्हें respond करती थी goodbye father, and this action of Kezia's father indicates his love for Kezia. Evening में वो वापस आते थे, तो Kezia staircase के पास जाके चुपके से खड़ी हो जाती थी, and she used to scared of him. अब वो घर आते थे, तो Kezia क्या सुनती थी कि उसके father उसकी mother को loud voice में order करते थे, bring my tea into the drawing room. Hasn't the paper come yet? Now, उसके फादर के घर आने के बाद उसकी जो मदर है Kezia को कहती थी, Kezia, if you're a good girl, then come down and take off your father's boots. Okay, mom. Kezia, hurry up and pull off these boots and take them outside. And tell me, have you been a good girl today? I do, you don't know, father. You do, don't know? If you stutter like that, mother will have to take you to the doctor. Kezia never stuttered with other people, but वो अपने फादर से इतना डरती थी कि वो stammer करने लग जाती है। What's the matter? What are you looking so wretched about? Mother, I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. उसके फादर उसको पूछते हैं कि क्या हो गया? Why are you so wretched? तो वो कहती है कि नहीं, कुछ नहीं हुआ मुझे तो। फिर उसके फादर उसे बोलते हैं, मेरा जो टी कप है उसे टेबल पे वापस रख दो, एंड दैट टू बहुत गुस्से में। Why are you so wretched? Nothing, father. Kezia, carry my tea cup back to the table carefully. He was so big, his hands and neck, especially his mouth when he yawned. Kezia की फीलिंग अपने फादर को लेकर कुछ ऐसी थी कि अगर कभी वो अकेली हो तो उसके लिए उसके फादर किसी जायंट से कम नहीं होंगे। अब एक दिन क्या होता है, संडे आफ्टरनून में उसकी ग्रैंडमदर उसको क्या बोलती हैं? Kezia, go and have a nice talk to your father and mother. Okay, granny. तो जब वो जाती है तो वो देखती है कि उसके फादर सोफे पर अपने फेस पर रुमाल डालकर स्नोर करते हुए कुशंस के ऊपर उनके फीट रखकर कंफर्टेबली सो रहे हैं, एंड लाइक ऑलवेज उसकी मदर भी कुछ रीड कर रही होती हैं। सो जब वो वहाँ खड़े होकर देखती है तो उसके फादर क्या बोलते हैं? Don't stare so, Kezia. You look like a little brown owl. One fine day, Kezia was not well, and वो घर पर ही थी तो उसकी ग्रैंडमदर उसको बोलती है, You should give a gift to your father on his birthday. I have a piece of yellow silk. You can make a pin cushion out of it. I hope dad will be happy. You are so loving, Kezia. तो वो क्या करती है? Laboriously बहुत efforts करके double cotton से 3 sides of cushion को भर लेती है and उसको stitch कर देती है. अब fourth side तो रह गई. So she thought what to fill in fourth side. Grandmother garden में थी तो वो अपनी mother के room में जाती है to look for scraps. Scraps means small pieces of clothes or paper. तो उसकी मदर के रूम में उसे fine white sheet of papers मिलते हैं। तो उसे आइडिया आता है कि इनको ही मैं टियर कर लेती हूँ और कुशन में फिल कर देती हूँ। तो वो सारे पेपर फाड़ लेती है और वो स्टफ कर देती है कुशन में। उसके बाद इन दैट सेम नाइट ह्यू एंड क्राई वॉज गोइंग ऑन। ह्यू एंड क्राई मीन्स एंग्री प्रोटेस्ट। बहुत तेज तेज आवाजें आ रही थी बिकॉज Kezia के फादर की स्पीच थी पोर्ट अथॉरिटी के लिए, वो खो गई थी। आई नो यू ऑल मस्ट बी कनेक्टिंग दिस टू Kezia's एक्ट ऑफ टियरिंग पेपर, एंड इफ यू आर डूइंग सो यू आर राइट। वेयर इज माई स्पीच फॉर द पोर्ट अथॉरिटी? एलिस, सर्च फॉर माई पेपर्स एंड गेट मी एज सून एज पॉसिबल। ओके सर। तो लास्ट में जो मदर है Kezia के रूम में आकर पूछती हैं, Kezia, I suppose you didn't see or take some papers on a table in our room? Oh my god, mom, I have filled the pink cushion with the papers after crushing them. What? Come straight down to the dining room this instant. अब जब डाइनिंग रूम में वो आती है, उसके फादर बहुत गुस्से में। Your mother has told me everything. Now you tell me, did you do that? No. Mother, go up to her room and fetch down the damn thing. While उसकी मदर पेपर्स लेने जाती हैं, तो वो Kezia को डांटते हैं और कहते हैं, तुमने मिस्टेक तो की है और तुम्हें मार तो पड़ेगी। You have done a very big mistake, Kezia. I am going to beat you for this. Oh no, no, no. Sit up and hold out your hands. You must be taught once and for all not to touch the things which does not belong to you.
but it was for your birthday. और वो उससे इतने ज्यादा स्ट्रिक्ट इसलिए हैं, because once and for all वो एक बार में ही समझ जाए to not to touch the things which doesn't belong to her. रात में वो अपनी ग्रैंड मदर के पास जाती है एंड वो उसे अपने पास प्यार से सुला लेती है एंड वो अपनी ग्रैंड मदर से पूछती है, ग्रैनी, व्हाट डिड गॉड मेक फादर्स फॉर? टेक दिस क्लीन हैंकी डार्लिंग, ब्लो योर नोज, गो टू स्लीप पेट, यू विल फॉरगेट ऑल अबाउट इट इन द मॉर्निंग. I tried to explain to your father, but he was too upset to listen tonight. But Kezia kabhi ye nahi bhulti. Jab bhi wo apne father ko dekhti, quickly wo apne dono hands piche kar leti. Uske cheeks dar ke karan red ho jate the. Because she got really scared of him. Ab wo subah kya dekhti hai ki uske neighbor, ek McDonald's karke family hoti hai, jinke 5 bacche hote hain. To jo father hai, wo apne 5 bachchon ke saath ek game tag khel rahe hain. टैग कौन सा गेम है? ये गेम होता है जिसमें एक दूसरे को पकड़ते हैं. ये सीन देखकर शी थिंक्स कि नहीं, सारे फादर एक जैसे नहीं होते. यहाँ पर वो रियलाइज करती है कि फादर भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं. कुछ दिन बाद क्या होता है कि कीजिया की मदर बीमार पड़ जाती है. मदर, आई एम नॉट वेल टुडे, प्लीज टेक मी टू द डॉक्टर. डोंट वरी, आई विल टेक यू टू द हॉस्पिटल. लेट्स गो. आर यू ओके? No, mother. What happened to you? Not feeling well since morning. Okay, we'll check you in sometime. तो कीजिया की ग्रैंडमदर उसके मदर को लेके हॉस्पिटल चले जाती हैं. So Kezia was left alone in the house with Alice, the cook. So it was all right in the daytime. Night में Alice उसे कहता है, Kezia, go to the bed. What will I do if I had a nightmare? I often have nightmares and then Granny takes me into her bed. I can't stay in the dark. It all gets whispery. You just go to sleep, child. And don't you scream and wake your poor father. अब कीजिया सो जाती है. But होता क्या है? उसे फिर से वही भयानक सपना आ जाता है. I will kill you. Ha ha. Grandma, grandma. What's the matter, Kezia? Oh, a butcher, a knife. I want Granny. Get up, child. And let's go to your mother's room. I'll make you sleep there. Now you are safe, Kezia. Try to sleep now and rub your feet against my legs and get them warm. Okay, father. यहाँ पर कीजिया के फादर का जो कीजिया को लेकर अफेक्शन है वो हम देख सकते हैं. तो बेड पर कुछ न्यूज़पेपर रखे हुए थे तो वो उन पेपर्स को हटाते हैं एंड क्रेप्ट क्लोज टू हिम एंड स्नगल्ड. स्नगल्ड मींस हग कर लेना. तो वो कंफर्टेबली सो जाती है फादर के साथ. उसके बाद जो अंधेरा था वो उसके लिए मैटर ही नहीं करता और फादर कीजिया से कहते हैं, रब योर फीट अगेंस्ट माई लेग्स एंड गेट देम वार्म. मतलब कि कीजिया के जो पैर थे वो पूरी तरह से ठंडे हो चुके थे बिकॉज वो शिविर कर रही थी. तो उसके फादर कहते हैं कि अपने फीट को मेरे पैरों में रब कर लो ताकि तुम्हारे पैर गर्म हो जाएं. आगे क्या होता है, जो फादर हैं वो लिटिल गर्ल के सोने से पहले ही सो जाते हैं. तो लिटिल गर्ल को बड़ी फनी सी फीलिंग आती है बिकॉज जितना बड़ा वो उन्हें समझती थी जायंट अपने पापा को, इतने बड़े वो है नहीं. उनका ध्यान रखने के लिए कोई भी नहीं है. पूरा दिन उन्हें काम करना पड़ता है एंड मिस्टर मैकडोनल्ड बनने के लिए वो बहुत ज्यादा थक चुके हैं. मिस्टर मैकडोनल्ड कौन थे? उनके नेबर जिनके 5 चिल्ड्रन के साथ वो खेल रहे थे. फिर उसे याद आता है, मैंने तो फादर के इम्पोर्टेंट पेपर्स फाड़ दिए थे एंड शी साइड. साई मींस डीप ब्रेथ. तो जैसे ही वो गहरी सांस लेती है उसके फादर की नींद खुल जाती है और वो उससे पूछते हैं कि फिर से नाइटमेयर आया क्या? तो वो कहती है, माय हेड्स ऑन योर हार्ट, आई कैन हियर योर हार्ट बीट. एंड वो अपने फादर को कॉम्प्लीमेंट करती है कि कितना बड़ा दिल है आपका डियर फादर. सो कीजिया इज शोइंग हर लव टू हर फादर. सो उसे रियलाइज हो गया कि उसके फादर भी उससे बहुत प्यार करते हैं. सो विद दिस वी हैव कंप्लीटेड द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस चैप्टर. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड फॉर मोर वीडियोज सब्सक्राइब टू अवर चैनल लिटरेरी ग्रामर विद अदिति.